लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे, लेफ्ट राइट अरे गो। भागो रे। सरेंडर नाउ। चलो एक एक करके सारे ट्रैक को लोड करते हैं इस ट्रैक्टर पे, ताकि अब रेलवे ट्रैक को बनाया जा सके। चलो एक एक करके इस पे सारे ट्रैक को रखा जाता है। फिर अब देखो, ट्रैक्टर से सारे सामान को आगे ले जाया जाता है रेलवे ट्रैक बिछाने के लिए। ये देखो आगे जा रहा है। ये देखो ट्रेन तो पार ही नहीं कर पा रहा है, यहाँ पे तो इसको एक डायनासोर ने रोक लिया है। चलो अब हम इससे उतारते हैं और ट्रैक को बनाते हैं, ताकि ये ट्रेन के लिए जाने के लिए तैयार हो सके। चलो ट्रैक्टर से हम एक एक करके सारे ट्रैक को नीचे उतारते हैं। 1 2 3 करके सारे ट्रैक को नीचे उतारा जाता है और इससे रेलवे ट्रैक बनाया जाता है। ये देखो इसमें इसको इस पीले से ये जॉइंट में करते हैं। अब देखो अगला ट्रैक जोड़ते हैं, इसमें और एक ट्रैक आ गया हमारे पास। चलो इस ट्रैक को भी जोड़ते हैं। अब देखो इस पे ट्रेन जाता है, लेकिन ये क्या, ये तो फिर से जाके सुरंग में